दोस्तों। तो आज हम बताने वाले हैं आपको कि टायर पंचर कैसे बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। इंटरनेट का सब बर्बाद कर देंगे। ऐप्स में जिसका नाम है टायर रिपेयरिंग। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे सारे नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, प्ले पे क्लिक करना है। गाड़ी जैसे कि ये टायर पंचर हो गया है, तो इसको अब हम बनाना कैसे है, चलिए आगे हम बताते हैं। तो ये जैक आ गया, आपको इस जैक को आगे अंदर करके लगाना है और इस रड को ऊपर नीचे उठाना है। जैसा कि देख रहे हैं टायर उठ रहा है, उठ गया है। अब इसे बोल्ट खोलना है। अब इसे बटन दाबेंगे, एक बोल्ट खुल गया है, दूसरा भी खुल गया है, तीसरा भी खुल गया है, चौथा भी खुल गया है, पांचवा भी खुल गया है। तो चलिए अब हम इसे टायर को पंचर में लगाते हैं। चलिए दोस्तों, अब पहले हमें यहाँ से किल निकालना है, तो हम यहाँ जमूर इस्तेमाल करेंगे पिलास। जैसा कि देख रहे किल निकल गया है। उसके बाद हम रेग माल इस्तेमाल करेंगे जो घसने के लिए काम आता है। तो ये देख रहे जैसा कि घसा रहा है, ये भी हो गया है। अब तीसरा चलिए ब्रूस मार देते हैं, साफ़ हो जाएगा। जैसा कि देख रहे हैं साफ़ हो गया है ये। चलिए तीसरा सुलेशन लगा लेते हैं। जैसा कि देख रहे हैं सुलेशन लग रहा है। चौथा चलिए टिक्की साटते हैं। तो ये जैसे कि यहाँ टिक्की सटा रहा है, जैसा कि देख रहे हैं सटा गया है। और अब हवा डालना है, तो यहाँ नल की जैसे कि देख रहे हैं हवा डाल के हो गया है। उसके बाद हम इधर फिर अपने टायर के पास चलेंगे। टायर बन के तैयार होके आ गया है। अब इसको वापस हम गाड़ी पे लगाएंगे और नट को कसेंगे। तो पहला भी कसा गया है, दूसरा भी कसा गया, तीसरा भी, चौथा भी, ऐसे सब करके कसा गया है। अब जैक अब उतार देते हैं। जैसा कि देख रहे हैं बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब देख रहे हैं गाड़ी चालू है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।